तो हेलो गाइस, मैं संजू बाबा। ये है टाटा जेस्ट कार। एक टर्बो गाड़ी है टाटा की। इसमें हमने सीएनजी लगाया। देखो, सीएनजी हमने लगाया पुराना। फ़िलहाल स्विफ्ट में से जिनकी गाड़ी है ना, उनकी स्विफ्ट में पहले लगा हुआ था। उनमें से उतार के मैंने स्विफ्ट में से उतार के टाटा जेस्ट में लगाया हूँ। और गाड़ी के सीएनजी देख सकते हो, मैंने सीएनजी फिट करा। इंजेक्टर ले रहा इसके नीचे, ये देख सकते हो, एयर फिल्टर के नीचे आ गया। बिल्कुल प्रॉपर फिटिंग है, पता ही नहीं लग रहा सीएनजी कहाँ है। और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस आई है इसकी। कुछ बंदे कहते हैं कि इसमें कामयाब नहीं है, तो हम कह रहे हैं इसमें कामयाब है। लगाओ। ये देख सकते हो पीछे का बूट स्पेस, ये पीछे है। थोड़ा धूप की वजह से दिक्कत हो रहा होगा। और इतना जगह भी बच गया। कम से कम एक तो 12 सूटकेस आराम से आ जाएगा। छोटे छोटे 2 सूटकेस आ जाएगा आराम से। स्टेपनी इसका मैंने स्टेपनी यहाँ फिट हो गई, ओरिजिनल जगह पे है। ये मैंने ढक दिया, इसको कवर लग गया। टाटा जेस्ट कार। ये अंदर के इंटीरियर देख सकते हो। अब मैं गाड़ी को करने जा रहा हूँ स्टार्ट। ये गाड़ी हो गई स्टार्ट। और ये देखो, इस समय पेट्रोल पर है। रेस लूँगा। ये सीएनजी पे आ गया। ठीक है भैया, अब एसी ऑन कर रहा हूँ। एसी ऑन हो गया। आरपीएम देख सकते हो, कोई एक्चुलेटर आरपीएम बिल्कुल नीचे ऊपर नहीं हो रहा है। और गाड़ी बिल्कुल मस्त है भैया। मैंने गाड़ी भी चला के देखा है, गाड़ी बिल्कुल मस्त चल रहा है। और टर्बो इंजन है इसमें। बहुत अच्छा सीएनजी का परफॉर्मेंस आया है और बहुत अच्छा सीएनजी इसमें चला है। कुछ बंदे कहते हैं टाटा जेस्ट में सीएनजी कामयाब नहीं है। मैं कह रहा हूँ इसमें सीएनजी कामयाब है। हमारे को भी इसमें गाड़ी में कम से कम 3 दिन लग गया है। इसने दिमाग ख़राब कर दिया बहुत ज़्यादा। गाड़ी सेट ही नहीं हो रहा था, इसलिए बंदे पीछे हार मान जाते हैं। तो भैया मैं कह रहा हूँ इसमें थोड़ा समय लगता है, लेकिन सीएनजी बिल्कुल ओके हो जाता है। थोड़ा दिमाग लगता है। ये गाड़ी कई बार मिस्त्री को नाम भी पूछ लेता है। ठीक है भैया। और इसमें बहुत अच्छा सीएनजी परफॉर्मेंस आया है और मस्त चल रहा है गाड़ी। मैंने चला उला के कम से कम 30-40 किलोमीटर चलाया मैंने गाड़ी। फिर मैं कस्टमर को हैंड ओवर करने जा रहा हूँ। ठीक है भैया, अब गाड़ी बिल्कुल मक्खन चल रहा है। कोई भी गाड़ी में सीएनजी लगवाना हो हमारे से तो हमसे संपर्क करना भैया। तो अर्जुन कार मोटर, मैं संजू बाबा। किसी भी प्रकार के नए पुराने कोई भी सीएनजी लगाते हैं, हम सब लगाते हैं। पेपर पे भी चढ़ा के देते हैं। पुराने भी फिटिंग करते हैं, नए भी फिटिंग करते हैं। ठीक है भैया। तो हर गाड़ी में सीएनजी कामयाब है, लेकिन बंदे कुछ बोलते हैं कि इसमें कामयाब नहीं है। इस गाड़ी में टाटा में कामयाब नहीं है, फोर्ड में कामयाब नहीं है, मारुति में कामयाब है,